الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه بیان کرتے ہیں، ہم نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا قیامت کے دن ہم اپنے رب کو دیکھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا هل تدارون فی رؤیت الشمس والقمر اذا كانت صحوا، مطلع صاف ہونے کی صورت میں کیا تمہیں چاند اور سورج کو دیکھنے میں کوئی تکلیف محسوس ہوتی ہے؟ ہم نے کہا نہیں، سورج صاف نظر آ جاتا، ساری دنیا دیکھتی ہے، ہر شے دیکھتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّكُمْ لَا تُضَارُونَ فِي رُؤْيَةِ رَبِّكُمْ يَوْمَئِذٍ الا كما تضارون في رؤيتهما، پھر یقیناً تمہیں اپنے رب کے دیدار میں کوئی تکلیف محسوس نہ ہوگی. اللہ ہم سب کو نصیب فرما، جیسے چاند اور سورج کے دیکھنے میں کوئی مشقت نہیں ہوتی، اہل ایمان کو یہ بہت بڑی جنت میں نعمت ملے گی. ایک اور حدیث میں آتا ہے، اللہ پوچھے گا جنتیوں سے، وہ جنتیوں کچھ اور چاہیے؟ وہ کہیں گے یا اللہ تیرا شکر ہے، کھانے کو، دنیا جہان کا، اور پہننے کو، اور رہنے کو، اور لذتیں لوٹنے کو، ہر نعمت موجود ہے، ہر نعمت موجود، کچھ نہیں. اللہ تعالیٰ پھر فرمائے گا کچھ اور چاہیے، کئی مرتبہ پوچھیں گے. پھر اللہ تعالیٰ نور کے پردے ہٹا کر اپنے چہرے کا دیدار کروا دے گا، اور یہ جنتیوں کے لیے سب سے بڑی نعمت ہوگی. ایک حدیث میں آتا ہے، اللہ فرمائے گا آج کے بعد میں تم سے ناراض نہیں ہوں گا، وعدہ ہی ہو گیا. جب ناراض نہیں ہوگا تو جنت سے نکالے نہیں جائیں گے. اللہ ہم سب کو یہ نعمتیں نصیب فرما. پھر فرمایا ینادی منادین لِيَذْحَبْ كُلُّ قَوْمٍ إِلَى مَا كَانُوا يَعْبُدُونَ، ایک اعلان کرنے والا، منادی کرنے والا منادی کرے گا، ہر قوم اس کے ساتھ جائے جس کی وہ پوجا کیا کرتی تھی، ہر قوم جس کی عبادت کرتی تھی. فَيَذْحَبُ أَصْحَابُ السَّلِيبِ مَعَ صَلِيبِهِمْ، صلیب کے پجاری صلیب کے ساتھ، صلیب ان کے ساتھ ہو گئے، وہ اسی کی پوجا پاٹھ کرتے ہیں. وَأَصْحَابُ الْأَوْثَانِ مَعَ أَوْثَانِهِمْ، بتوں کے پجاری اپنے بتوں کے ساتھ، منکوں کے پجاری منکوں کے ساتھ، بواسیر کے چھلوں کے پجاری بواسیر کے چھلوں کے ساتھ. سبحان اللہ، جس کی یہ عبادت کرتے تھے اس کو ساتھ لیے پھر رہے ہیں، سارے پتھر وہاں پر جمع ہو جائیں گے. وَأَصْحَابُ كُلِّ آلِهَةٍ مَعَ آلِهَتِهِمْ، سارے اپنے اپنے معبودان باطلہ کی عبادت کرنے والے ان کے ساتھ چلے جائیں، کسی کوئی نانگے شاہ کے ساتھ، کوئی معصوم شاہ بخاری کے ساتھ، کوئی کسی مسلی قدو شاہ کے ساتھ، سب کے پجاری، کوئی گائیں کے پجاری، کوئی شرمگاہوں کے پجاری، سب ان کے ساتھ چلے جائیں گے. اب میدان ہے اور میدان میں سے چھانٹی ہو رہی ہے، یوں سمجھیں صلیب کے پجاری جا رہے ہیں، پتھروں کے پجاری جا رہے ہیں، بتوں کے پجاری جا رہے ہیں، عزہ اور حبل کے پجاری جا رہے ہیں. حتی یبکا من کان یعبد اللہ من بر او فاجر و غبرات من اہل الکتاب،
अब बाकी रह जाएंगे कुछ बद कुछ नेक जो सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करते थे, और कुछ अहले किताब के बचे कुचे लोग भी रह जाएंगे। सुम्मा युता भी जहन्नम, फिर उनके सामने जहन्नम लाई जाएगी। वो मंजर मतलब अल्लाह अकबर, यहाँ थोड़ी सी कोई तकलीफ हो जाती है ना, कहते हैं क़यामत सुग़रा कायम हो गई, चार बंदे मर जाएं ना क़यामत सुग़रा कायम हो जाती है, वो तो जहन्नम होगी। कुरान मुकद्दस में भी आता है जब जहन्नम को लाया जाएगा, और हदीस में भी आता है किताबुल अंबिया में, अंबिया घुटनों के बल गिरकर कहेंगे सल्लिम, या अल्लाह हमें हिफाजत कर, हमें बचा ले। बस ये पीर फ़कीर कहाँ जाएंगे सारे जो कहते हैं हम जाने और फला जाने। तो अरदु का अन्ना सराब, ऐसे महसूस होगा जैसे सराब, जैसे मोटरवे पे जाए ना गर्मियों में, ऐसा लगता है सामने पानी है, पानी तो होता कोई नहीं है, गाड़ी और करीब जाती है पानी आगे चला जाता है, ऐसे महसूस जहन्नम ऐसे पेश की जाएगी। फ़युकालु लिल यहूद, फिर यहूदियों से कहा जाएगा मा कुंतुम तअबुदून, तुम किसकी इबादत करते थे। यहूदी इबादत करते हैं ना, कालू वो कहेंगे कुन्ना नअबुदु उदैर इब्नल्लाह, हम अल्लाह के बेटे उज़ैर की इबादत करते थे अलैहिस्सलाम। आज भी मुसलमानों ने रसूलुल्लाह सल्लम को नूर मिन नूरिल्लाह कहकर मस्जिदों में कि अल्लाह के नूर में से नूर, ये देखो उज़ैर इब्नल्लाह, अल्लाह के बेटे उज़ैर की पूजा करते थे। फ़युकाल, उनसे कहा जाएगा कदब तुम झूठे, तुम कद्दाब हो। लम यकुन लिल्लाही साहिबतुन वला वलदुन, ना अल्लाह की औलाद है बेटा है ना बीवी। गोया जिसकी बीवी और औलाद हो ना वो माबूद नहीं हो सकता बरहक। माबूद बरहक वो होता है जिसके ना ससुराली ना ननियाली ना ददियाली कोई भी नहीं होता, वह अकेला वहदहु ला शरीक होता है। अब इन्होंने अल्लाह की औलाद ठहराई और उज़ैर अलैहिस्सलाम को ठहराई। मुसलमानों ने कहा ईसाइयों से तुमसे तुम ज़्यादा आगे हो, हम तुम्हारे भी हम तुमने तो बेटा बनाया, हमने तो अल्लाह का हिस्सा बना दिया, बल्कि अल्लाह ही बना दिया। वो जो मुस्तवी अर्श था खुदा होकर उतर पड़ा मदीने में मुस्तफ़ा होकर, जो अल्लाह था ना ऊपर बैठा हुआ वो नीचे उतर पड़ा, ये उनसे भी आगे गए। हाय हाय, फिर उनसे कहा जाएगा फमा तुरीदून, क्या चाहते हो। कालू वो कहेंगे नुरीदु अन तस्कीना, प्यास लगी है पानी चाहते हैं, अल्लाह हम सब को हौदे कौसर पर वहाँ पानी नसीब फरमा। अब उन्होंने अपना अकीदा बयान किया, उस अकीदे की फिर नफ़ी की जाएगी अल्लाह की तरफ से, फिर उनके लिए तुम चाहते क्या हो। अब उन्होंने कहा जी प्यास लगी है तस्कीना, पानी पिला दो। उनसे कहा जाएगा फ़युकाल फ़युकालुशरबू फ़यतसाकतू नफ़ी जहन्नम, उनसे कहेगा जाओ पानी पियो, वो दोजख में गिर पड़ेंगे, साकित पानी होगा वहाँ पर खोलता हुआ। सुम्मा युकालु लिन्नसारा, अगली पार्टी आ गई, ईसाइयों से कहा जाएगा मा कुंतुम तअबुदून, तुम किसकी इबादत करते थे। फ़यकूलून, वो कहेंगे कुन्ना नअबुदुल मसीह इब्नल्लाह, हम अल्लाह के बेटे मसीह की इबादत करते। हम बड़े मज़े से 25 दिसंबर को घरों में काम करने वाली ईसाई औरतों को और गली में कूड़ा उठाने वाले ईसाइयों क्रिश्चियन कहते हैं, वो कहते हैं अस्सलाम वालेकुम जी शाह साहब वालेसलाम, हमारी ईद आई है जी, पैसे निकाले 100 रुपये, ये लो तुम्हारी ईद के लिए तोहफा। हम उनकी उस ईद के अंदर शराकत, और कुछ बदनसीब तो ऐसे हैं अहले इल्म में से कुछ लोग जो 25 दिसंबर को हाथ पकड़ कर केक काटते हैं उनके गिरजा घर में जाकर और कहते हैं अल्लाह के यहाँ बेटा पैदा हुआ, और अपने आप को हदीस आलिम भी कहते हैं जालिम। कुफर, दोबारा कलमा पढ़ना पड़ेगा इन लोगों को, ये कुफर है कि अल्लाह की औलाद हो।
कुरान कहता है ये इतना बड़ा जुल्म है, आसमान फट जाए और ज़मीन शक हो जाए इस जुर्म में कि अल्लाह की औलाद बना ली, और जी नाम क्या देते हैं उसको, बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी कि सारे मज़ाहिब मिलजुल कर चलें, ईसाई आए तो सारे मुसलमान वहाँ पहुँच जाएँ। जैसे कनेडियन वज़ीर आज़म जो है रमज़ान में अफ्तारी के वक्त मुसलमानों के घर, 25 दिसंबर को ईसाइयों के घर, वो कहता सारों को राधी जो रख लें। अब ये मौलवी करने लग गए कि ईसाइयों के गिरजा घर में जाकर 25 दिसंबर को केक खा रहे हैं, खिला रहे हैं उनको, किस खुशी में, वो किस खुशी में काट रहे हैं केक कि अल्लाह के आप बेटा पैदा हुए, अल्लाह साहिब औलाद हो गया, नऊज़ बिल्लाह मिन दालिक। और मुसलमान उस दिन इनको पैसे देकर, हमारे काम करता इधर मस्जिद में, पुरानी मस्जिद होती मुस्तकिल उसके साथ कॉन्टैक्ट था इंतज़ामिया का, तो वो 25 दिसंबर से दो दिन पहले आ गया, जी हमारी ईद आ रही है, हमारे तावन फरमाए, क्या तावन फरमाए, पैसा तोबा, मैंने कहा हमने काफिर होकर मरना है। वो बड़ा ही हैरान हुआ, कहता आप काफिर कैसे हो जाएंगे, मैंने कहा हम तुम्हें तुम्हारी ईद में जब शराकत करेंगे तो हम अल्लाह की औलाद मानेंगे तो हम तो काफिर हो जाएंगे, मुस्लिम ही नहीं रहेंगे। वो ये सुन के अकीदा, उसने कहा आपका मैंने ज़िंदगी में काम नहीं करना गुस्सा, इतनी नफरत है ईसाइयों से, हमें इतनी नफरत होनी चाहिए, ये इतने जालिम हैं ये भी और कलमा पढ़ने वाले मुसलमान भी कि अल्लाह की औलाद बना देते हैं, अल्लाह की औलाद बना देते हैं। तो ईसाइयों से कहा जाएगा किसकी इबादत, फयुकाल वो कहेंगे कदब तुम लम यकुन लिल्लाहि साहिबतुम वला वलद, अल्लाह की तो ना कोई बीवी ना कोई बेटा, कुल हुवल्लाहु अहद, वो तो अकेला है, अल्लाहु समद बड़ा बेनियाद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, ना उसकी कोई औलाद ना वो किसी की औलाद, ना उसमें से कोई जना गया ना वो किसी से जना गया। फमा तुरीदून क्या चाहते हो, फयकुलून वो कहेंगे नुरीदु अन तस्कीना पानी पिला दो, पानी पिला दो, जहन्नम में पानी कहाँ से आएगा, पानी उधर हशर के मैदान में। फयुकाल फयुकाल उशरबू फयतसाकतून फी जहन्नम हत्ता यबका मन काना यअबुदुल्लाह मिन बर्रिन औ फाजरी, उन्हें भी कहा जाएगा जाओ पानी पी लो, और जहन्नम में सारे गिर जाएं, गए ईसाई और यहूदी जहन्नम में, पीछे कौन रह गए, एक अल्लाह की इबादत करने वाले, फैसला अब कर लें कि हम अल्लाह की इबादत करते हैं, एक अल्लाह की, यहाँ भी सजदा करते हैं और गोल्डे पे भी जाके सजदा धड़ल करके उसकी चौकट पे गिरते हैं, अभी कब्र वहाँ होती है और यहाँ सजदे में पड़े होते हैं जालिम, यहाँ पड़े होते हैं सजदे के अंदर, मैं अपनी आँखों से देख कर, जी ये उनके फलाने की कब्र है, यहाँ सजदा वहाँ सजदा वहाँ सजदा वहाँ सजदा, और हम समझते हैं मुसलमान हैं उन्हें बेटियाँ भी दे देते हैं। अच्छा जी अब बाकी रह गई हैं मिन बर्रिन औ फाजरिन, नेक भी और बद भी, लेकिन वो जो अल्लाह की इबादत करते हैं। फयुकाल लहुम उनसे कहा जाएगा मा युजलिसुकुम वक़द ज़हब अन्नास, तुम्हें किस चीज़ ने रोक रखा है भाई, तुम क्यों नहीं गए, तुम क्यों बैठे हुए, सुभानअल्लाह सब चले गए हैं और तुम नहीं गए। फयकुलून वो कहेंगे फारकनाहुम व नहनु अहवजु मिन्ना इलैहिल यौम, हम तो दुनिया में भी उनके साथी नहीं थे और आखिरत में भी साथी नहीं है, हम दुनिया में कभी जाकर सजदा नहीं करते, ना बरी पर देख चढ़ाते ना वहाँ चावल खाते हैं, ना 10 मुहर्रम के कोई हमारे घर में कोई देता है कुंडी खड़का के। एक दफ़ा अब्दुल्ला ने आदि कह देना कि भाई हमारे घर नहीं लेकर आने, हराम है ये, दोबारा नहीं लाते, उन्हें कहे भाभीियों का कर रहे इधर नहीं जाना कोई नहीं आएगा। शुरू में हमारे घर बड़े आते थे, दरवाजे पर मैंने ड्यूटी लगा ली, जो आते हम कहते ये तो हराम है खुद भी ना खाएं, सुअर से भी बदतर, गालियां देते हुए गए, अगले साल कहते तो बड़े गालियां देते, इनके घर ही लेके जाना चावल, कह देखो जी हलाल वैन्ना समिना मुनादी युनाद, हमने एक मुनादी करने वाले मुनादी से सुना लियलहक कुल्लु कौमिन बिमा कानु यअबुदून व इन्नमा ननतदिरु रब्बना
हर शख्स उसके साथ चला जाए जिसकी वो इबादत करता था। सारे मुरीद चले जाएंगे पीरों के साथ, पीछे कौन रह जाएगा? गुस्ताख भाभी। ये तो किसी को नहीं मानते, एक अल्लाह को मानते सिर्फ, और उसके नबी की इताअत करते। ये कहते हमने एक ऐलान सुना था मस्जिद उस्मान से, मीनारुल हुदा से, गोल मस्जिद से, कि एक अल्लाह की इबादत करो, तो हम इसलिए रुके हुए हैं। और हम अपने रब की इबादत करते थे, हम अपने रब का इंतज़ार कर रहे हैं, हम अपने रब का इंतज़ार कर रहे हैं। दूसरों ने क्यों नहीं कह दिया? वो दुनिया में ऐसा करके गए, गैरुल्लाह की इबादत करके गए, हाथ और मन के और डोले शाह चुई के नाम पर बालों की लुटिया छुड़ी हुई, वो कैसे कह सकते थे? वो तो गए अपने अपनों के साथ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फयातीहिमुल जब्बार, अल्लाह ताला आ जाएगा। अल्लाह अकबर, बड़ा खूबसूरत मंजर होगा। फी सूरत इन गैर सूरती ही अल्लती रऊहु फीहा अव्वल मर्रा, उस सूरत के अलावा दूसरी सूरत में आएगा जिस सूरत में उन्होंने पहली मर्तबा अल्लाह को देखा होगा। फयकूल, वो कहेगा अना रब्बुकुम, मैं तुम्हारा रब, मैं तुम्हारा रब। फयकूलून, वो सब कहेंगे अंत रब्बुना, तू हमारा रब है, तू हमारा रब है। अब सारे मुशरिक चले गए, पीछे रह गए अहले तौहीद, अहलुल हदीस, अहलुस सुन्ना, अंसारुस सुन्ना, सलफी। तो वो अपने रब के साथ फिर कहाँ जाएंगे? बोलो तो सही, जन्नत में इंशाअल्लाह। अल्लाह फिर जन्नत का रास्ता खोल देगा, जाओ जन्नत में तुम्हारे लिए ही बनाई है। अल्लाह हम सबको नसीब फरमा। सही बुखारी 4919। वाखिर दावा।